हेलो दोस्तों, वेलकम टू हमारे यूट्यूब चैनल फोकस टू सक्सेस। दोस्तों, सामान्य ज्ञान का टॉप 25 क्वेश्चन जो 30 से ज़्यादा बार भी रिपीट हो चुका है, जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है इस तरह से क्वेश्चन। ठीक है ना। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अचानक करना है फोकस टू सक्सेस, सब्सक्राइब करके रख दीजिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस तरह से हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है ना। 25 बहुत एग्जाम में रिपीट हो चुका है। ठीक है, चलिए 1 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 1 है, भारत की सबसे प्राचीन भाषा कौन है? भारत की सबसे प्राचीन भाषा कौन है? करेक्ट आंसर जो ऑप्शन नंबर सी, संस्कृत भारत की सबसे प्राचीन भाषा है। ठीक है ना। हमारे देश में वेदों और ऋषि मुनियों का देश हुआ करता था, तो उस वक्त संस्कृत बहुत बोला था। संस्कृत इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है ना। चलिए 2 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? करेक्ट आंसर बताइए, कमेंट में आप लोग जवाब दे दीजिएगा। टोटल कितना आपको सही हुआ? ठीक है ना, 25 में। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ताप्ती नदी पर सूरत स्थित है। ठीक है ना, ताप्ती नदी पर स्थित है। 20 का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए 3 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1872 ईस्वी में भारत में पहली बार जनगणना हुई थी। ठीक है ना। लॉर्ड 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 है ना, मेयो के समय में ये शुरू हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है ना। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर इसका बी है। ठीक है, चलिए 4 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, बहुलोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, असम से नृत्य है बहुलोक नृत्य। ठीक है ना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए 5 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है? ठीक है ना। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महानदी पर निर्मित है हीराकुंड बांध। ठीक है ना, महानदी पर निर्मित है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 6 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 6 है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका सी, ऑप्शन नंबर सी, 1931 में हुआ था गांधी इरविन समझौता। ठीक है ना, याद रख लीजिएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 7 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 7 है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ठीक है ना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, गोदावरी नदी। ठीक है ना, याद कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए सी 20 का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए 8 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 8 है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? ठीक है ना, दक्षिण में सबसे लास्ट में कौन सा बिंदु है? इंदिरा पॉइंट इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। दक्षिण में कहते हैं इंदिरा पॉइंट है, और सबसे उत्तरी बिंदु कहेगा तो इंदिरा कॉल है। ठीक है ना, याद कर लीजिएगा। चलिए 9 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 9 है, तिलहन तिलहन का संबंध किस क्रांति से है? ठीक है ना, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, पीली क्रांति से संबंध है तिलहन का। ठीक है ना, याद कर लेगा। ठीक है, चलिए 10 नंबर देखिए। बहुत शानदार तरीका से हम लोग पढ़ें, और इस तरह से क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट हो रहा है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 10 है, हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? ठीक है ना, ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 11 है, आगा खा कप किस खेल से संबंधित है? आगा खा कप, तो हॉकी से संबंधित है आगा खा कप, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 12 नंबर देखिए। क्वेश्चन नंबर 12 है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? डी इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन, गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी है। ठीक है ना, याद कर लीजिएगा। और भारत की सबसे सहायक नदी कौन सी है लंबी? तो यमुना नदी है। ठीक है ना, सबसे सहायक नदी। ठीक है ना, चलिए क्वेश्चन नंबर 13 है, चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया था? ठीक है ना, 1962 ईस्वी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, चीन भारत युद्ध 1962 में। चलिए 20 का सही आंसर होगा। ठीक है ना, बी राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन 14 है, कुचिपुड़ी नृत्य किससे संबंधित, किस राज्य से संबंधित कुचिपुड़ी नृत्य? ठीक है ना, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश संबंधी कुचिपुड़ी नृत्य, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए 15 नंबर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुआ था? ठीक है ना, करेक्ट आंसर है 1942 ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन का शुरुआत हुआ था, ये इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा, ऋग्वेद में किस देवता को रुद्र कहा जाता है? रुद्र, ठीक है ना, शिव को रुद्र कहा जाता है, शिव को रुद्र कहा जाता है। ठीक है ना, चलिए ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए 17 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है, एशिया की रोशनी आई, एक होता है ज्योतिपुंज। ठीक है ना, ये भी क्वेश्चन आता है, इसलिए बोल रहे हैं किसे कहा जाता है? ठीक है, तो गौतम बुद्ध को कहा था एशिया का ज्योति, रोशनी ज्योतिपुंज। ठीक है ना, इसको आप याद करिएगा। 20 का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए
क्वेश्चन नंबर 18 है, राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया? ठीक है ना, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। जनवरी 2004 ईस्वी को किया गया था। ठीक है ना, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 19 है, गुलाम वंश का स्थापना कब हुआ था? भी क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। 20 का राइट हो जाएगा। 1206 में गुलाम वंश का स्थापना हुआ था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिख धर्म के लिए, बार बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट कर रहा है। गुरु नानक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर 21 देखिएगा, लार मुंह में होता है, कौन सा एंजाइम पाया जाता है? ठीक है ना, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका टायलिन नामक एंजाइम हमारे मुंह में, लार में पाया जाता है। ठीक है ना, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए 22 नंबर देखिएगा। 22 नंबर देखिए, आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? आगरा किस नदी के किनारे स्थित है? करेक्ट आंसर बताए इसका। ठीक है ना, यमुना नदी के किनारे स्थित है आगरा। ठीक है ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 है, विटामिन सी प्रचुर मात्रा में किस में पाया जाता है? करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आंवला में पाया जाता है विटामिन सी। ठीक है ना, चलिए क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन है? शुक्र इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है ना, शुक्र ग्रह को पृथ्वी का बहन, पृथ्वी की जुड़वा, पृथ्वी की भगिनी, सांझ का तारा, सुबह का तारा कहता है शुक्र ग्रह को। ठीक है ना, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 25 वीडियो का लास्ट है, बक्सर का युद्ध कब हुआ था? 1764 ईस्वी में। 1764 ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था। ठीक है दोस्तों, इस तरह से हमने 1 से लेकर इसका डी आंसर हो जाएगा। ठीक है, 1 से 25 तक के भी आप क्वेश्चन देखिएगा। आप अब एग्जाम दिए होंगे तो बार बार इस तरह से क्वेश्चन पूछाता है, ऑप्शन इतना क्लोज होता है कि गलत हुआ, इसलिए आप फटाफट रिविजन कीजिए, वीडियो को कई बार देखिए, 2 के स्पीड से भी कर आप देख सकते हैं। ठीक है ना, चलिए वीडियो को यहीं पे खत्म कर, चैनल का नाम है फोकस टू सक्सेस, सब्सक्राइब करके रख दीजिएगा। ठीक, चलिए थैंक यू, बाय।